दोस्तों ये है टाटा की शानदार और किफायती गाड़ी टाटा एलपीटी 1921 काउल ट्रक। सामने का लुक काफी अच्छा लगता है। यहाँ 1921 की ब्रांडिंग दी हुई है। दो मजबूत बम्पर मिलते हैं। मेन बम्पर में ही हेडलाइट दी गई हैं और ग्रिल में भी आपको एक जगह मिलती है एक और हेडलाइट लगाने की। 6 टायर वाली इस गाड़ी में टायर हैं 295 90 R20 के। मजबूत कमानी पट्टों वाला सस्पेंशन दिया हुआ है। 24 वोल्ट की 2 बैटरी यहाँ दी गई हैं और डीजल टैंक है 365 लीटर का। यहाँ स्पेयर व्हील है। पिछला सस्पेंशन भी काफी अच्छा दिया गया है। एलईडी लाइट वाले टेल लैंप दिए गए हैं। पास में है रिवर्स पार्किंग सेंसर। गाड़ी की लंबाई है 32 फीट। यहाँ दिया हुआ है यूरिया टैंक और दूसरा डीजल टैंक। इसकी क्षमता भी 365 लीटर की है। दोस्तों आपको टाटा एलपीटी 1921 काउल गाड़ी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। ऐसी ही जानकारी पाने के लिए जुड़े रहें ट्रक जंक्शन के साथ।